नमस्कार दोस्तों, मैं तमाशा आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल के बहुत ही कमाल धमाकेदार एपिसोड में। दोस्तों आज मेरे पास है एक सोनम क्वार्ट्ज कंपनी की क्लॉक। कर लेते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, देखते हैं कैसा है ये क्लॉक, क्या क्या है इसके बॉक्स कंटेंट। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों इस क्लॉक को मैंने ख़रीदा तो यहाँ पे मुझे एक मिलती है सोनम क्वार्ट्ज कंपनी से एक प्लास्टिक। इस प्लास्टिक से अगर मैं इस क्लॉक को निकालूँ तो दोस्तों ये रहा हमारा क्लॉक, जो कि वाइट कलर का डिब्बा है। यहाँ पे सोनम की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ पे हमारा बना है क्लॉक। यहाँ पे एलईडी डिस्प्ले में दिया गया है डेट, मंथ, ईयर, आवर, मिनट, सेकंड, एम पीएम इंडिकेटर है, डेज ऑफ द वीक है। और मज़े की बात यह है इसमें टेम्परेचर भी मिल जाता है, बैटरी बैकअप भी मिल जाता है। दोस्तों इसके पीछे के साइड अगर हम देखें तो यहाँ पे दो क्लॉक डिज़ाइन मिल जाती है। मैंने इस क्लॉक को लिया है। अगर यहाँ पे मैं इस डब्बे को खोलूं तो दोस्तों ये रहा हमारा क्लॉक। दोस्तों डब्बे को रखते हैं साइड में और अपने क्लॉक को यहाँ पे रख लेते हैं। और दोस्तों इस क्लॉक के साथ हमें मिल जाता है एक वारंटी कार्ड। दोस्तों यहाँ पे जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया है, यहाँ पे डेट, मंथ, ईयर का भी मिल जाता है, आवर, मिनट, सेकंड, और यहाँ पे टेम्परेचर मिल जाता है, जो बहुत ही अच्छी बात है। तो दोस्तों ये रहा हमारा क्लॉक, काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। यहाँ पे वुडन डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। और पीछे की साइड देखें तो यहाँ पे हमें शायद बैटरी लगाने को मिलेगा। तो दोस्तों जी हाँ, यहाँ पे हमें बैटरी लगाने के लिए मिल जाता है। चलिए इसे ट्राई करते हैं प्लग में लगाने का। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये क्लॉक काफ़ी देखने में अच्छा लगता है, काफ़ी प्रीमियम लुक मिल जाती है हमें देखने के लिए। और यहाँ पे मज़े की बात मुझे सबसे अच्छी चीज़ ये लगी कि यहाँ पे हमें टेम्परेचर भी देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे रूम की अभी 29 डिग्री सेल्सियस है। और दोस्तों यहाँ पर अगर मैं इसकी प्राइस बताऊँ तो वह है 1395 रुपीज़, जो कि यहाँ पर मेंशन की गई है। तो दोस्तों बस इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद है इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए आ गए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बिल्कुल भी फ्री है। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में अगले अपडेट में। थैंक यू सो मच एंड गुड बाय।